हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस नई वीडियो के अंदर। इस वीडियो के अंदर मैं दिखाऊंगा कि ये ओएलजी की मशीन में जो ड्रेन वाला सिस्टम होता है वो ख़राब कैसे हो जाता है, तो उसको सही कैसे करते हैं। तो ये एलजी की सेमी ऑटोमेटिक मशीन है, तो दिखाता हूँ पीछे से। सबसे पहले इसका पैनल खोलना पड़ेगा। तो ये यहाँ पे बहुत सारे स्क्रू दिए हुए थे, ये मैंने पहले ही खोल लिए थे। एक मैंने आपके सामने खोलने के लिए रख रखा है, तो उसको मैं खोल के दिखाता हूँ। तो उसके लिए हमको इस टाइप का कुछ स्क्रू चाहिए पड़ेगा, जिससे हम खोल लेंगे इसको। तो ये पैनल बहुत ही आसानी से निकल जाता है, इसको खींचना पड़ता है बस। ये लॉक की वजह से अटका हुआ होता है अंदर। तो ये होती है ड्रेन वाली पाइप। मेन जॉइंट यहाँ पे होता है, दोनों की पाइपें स्पिनर और ड्रायर की इधर ही आके मिलती है। तो ये होती है टाइट। अब यहाँ पे वॉश राइस पे इसको करना होता है, क्योंकि ड्रेन के वक्त तो वो रस्सी टाइट हो जाती है। वॉश राइस पे करते हैं तो ये रस्सी ढीली होती है, जिसकी वजह से ये लॉक खोल सकते हैं, जो हमको दे रखा है ये सामने। इसको अटका के इसमें से निकाल लेना है। तो हम लोग इसको, ये जो जॉइंट कनेक्शन है, ये वाली जगह से खोलेंगे ये लिड को। तो ये लिड हमारे ऐसे घुमाने की तरफ से खुलेगी, जो थोड़ी टाइट होगी खोलने में, और थोड़ा प्यार से खोलना होगा इसको। तो ये यहाँ पे कुछ इस तरीके से खुल जाती है, और इसके अंदर लगी होती है यहाँ स्प्रिंग। तो इसको ध्यान से उठा के निकाल लेना है। तो इसके अंदर ये एक पूरा ये निकलता है कनेक्टेड। इसको साफ़ कर ले पानी से। मैंने इसको थोड़े टाइम पहले ही साफ़ किया था, तो इसको मैं साफ़ करूँगा नहीं। तो यहाँ पे ये कचरा फँसा हुआ है, तो ये आप साफ़ कर लें, और ऊपर से पानी डाल के पानी डायरेक्ट निकाल लें, जिससे कचरा आपके सामने आ जाएगा और उसको आप ढंग से निकाल पाओगे। तो इसकी वजह से कचरा छोटा-मोटा अटक जाता है, तो ये भी साफ़ कर लें। और ये स्प्रिंग होती है कुछ इस टाइप से, तो इसको ध्यान से इसके अंदर लगाना होता है पकड़ के। तो ये थोड़ी टाइट होती है लगाने के अंदर, इसको बंद करना थोड़ा टाइट होता है, मुश्किल होता है। तो इसको यहाँ पे ज़ोर लगा के हल्का-सा प्यारे हाथों से बंद कर लें। तो ये कुछ इस तरीके से बंद हो जाएगी। अगर आपका फिर भी ना चले इससे, तो मैं आपको एक और तरीका बताऊँगा, उसकी वीडियो जल्द ही आएगी। आपको थोड़ा बहुत मैं उसके बारे में लास्ट में बता दूँगा। तो ये हम वापस से यहाँ पे हम क्लिप लगा देते हैं। तो ये कुछ इस तरीके से अटका देनी है, वापस से जैसे निकाली थी वैसे ही इसको लगा देंगे। इसमें कोई वो बड़ी बात नहीं है। तो ये कुछ इस टाइप से लग जाएगी। थोड़ी मुश्किल से लगती है, थोड़ा मतलब एफर्ट्स लगते हैं इसको लगाने पर, ये लग जाती है बड़ी आरामी से, कोई बड़ा काम नहीं है इसके अंदर। तो ये यहाँ पे लग चुकी है इसको। और अब ऊपर से चेक कर लेते हैं कि ये सही से टाइट वगैरह हो रही है क्या, कहीं निकल तो नहीं रही। तो ये हमने चेक कर ली, तो ये सही है। तो इसके बाद में हम इसका बैक पैनल बंद करेंगे। तो उसको बंद करने के लिए ये लिड को यहाँ पे ऊपर नीचे की तरफ लॉक लगाने पड़ते हैं, जो लॉक अंदर घुसाने पड़ते हैं। फिर थोड़ा-सा झुका के ऊपर की तरफ घुसाना पड़ता है। तो यहाँ पे ढेर सारे ये स्क्रू लगे होते हैं, तो एक स्क्रू मैं आपके सामने बंद कर देता हूँ, बाकी के मैं बाद में बंद कर लूँगा। तो ये यहाँ पे कुछ इस तरीके से बंद करना है ना, है कि ये जो स्क्रू ड्राइवर है उसका 4 नोज़ वाला खुला होना चाहिए। मतलब 4 टाइप वाला होता है, इसमें भी 4 टाइप वाला लगता है। तो ये आप 2 इन 1 खरीद सकते हो, 60 से 70 रुपए का बाज़ार में आपको कहीं पे भी मिल जाएगा। तो ये अलग-अलग स्क्रू हैं यहाँ पे इस जगह पे दिए हुए हैं। ये सारे स्क्रू खोलना जब आप इसको खोल रहे हो, वरना ये पैनल टूट सकता है आपका। तो आगे मैं बताता हूँ कि आपका अगर वो चले ना, उससे ठीक ना हो, तो दूसरा क्या करना है। तो दूसरे करने के लिए हमको ये सामने की तरफ आ जाना है इसके ट्यूब में। तो ये बाल्टी सी में, तो यहाँ पे सामने एक ये लगा होगा, तो उसको खोल लेना है। यहाँ पे एक हुक दिया होगा, जिसमें इसको स्क्रू ड्राइवर को अटका के इसको खोलना है ऊपर की तरफ। इसको क्लीन कर लेना। तो ये अंदर से बहुत ही गंदा हो रखा है, क्योंकि ये भी साफ़ करने वाला है। इसकी वीडियो जल्दी आएगी, अगर आपको समझ ना आए, क्योंकि मैं इसमें ये बताऊँगा नहीं कि कैसे क्लीन करना है। तो ये यहाँ पे इसमें मिट्टी वग़ैरह और मैल वग़ैरह सब फँसा हुआ है। तो मैं इसके अंदर नीचे की तरफ होता है एक स्क्रू, जो कि मैं आपको अभी दिखाता हूँ। तो ये अंदर आपको स्क्रू दिख रहा होगा, ये स्क्रू को हम 4 नोज़ वाले से खोल लेंगे, स्क्रू ड्राइवर से। इसको खोलने के बाद में ये जो पूरा जो घूमता है स्पिनर वाला, ये बाहर आ जाएगा। इसको बाहर निकाल के अंदर पानी डाल के साफ़ कर लें। अगर नहीं समझ आता आपको, तो कुछ टाइम रुक जाइए, इस जून के अंदर इसकी वीडियो आ जाएगी आपके पास में। तो इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना चैनल को।